हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक ऑफ योर अदर वीडियो। फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख रहे हैं, आपकी ये वॉल है, ठीक है। ये एक वॉल रहती है जो प्रीकास्ट वॉल है, ये आपके प्रीकास्ट स्लैब है। तो प्री स्लैब करने के बाद हम तो कास्टिंग करते हैं। ये वाली आप कास्टिंग देख रहे होंगे, जो इसका जॉइंटिंग होता है वो आपका ये आरसीसी है, ये आपकी आरसीसी वॉल है, ये भी आपका सी स्लैब है। तो ये प्रीकास्ट स्लैब होती है, तो उसको कैसे हम इंटरकनेक्ट करते हैं। इसमें आरसी रेनफोर्समेंट पहले से प्रोवाइड होता है। जो आपका स्लैब है, स्लैब में आप रेनफोर्समेंट बढ़िया प्रोवाइड ऐसे करते हैं। ये कैसे होगा, ये भी एक वॉल नीचे आती है, वॉल के अंदर ही इसमें कनेक्ट इस तरह से होता है। उसके बाद आप इस तरह से एक गैप बना होता है, ये वॉल है और आपकी ये वॉल है। ये इंटरकनेक्ट हमको करना है आरसीसी वॉल से। ये आपका रेनफोर्समेंट प्रोवाइड होगा 12 mm का। तो इस तरह से जो सरिया प्रोवाइड आप देख रहे हैं, ये वाला आप इसमें सरिया देख रहे हैं, इसमें आपको ड्रिल करेंगे, इस वॉल के अंदर ड्रिल करेंगे तो इस तरह का जो ये वायर होता है इसमें प्रोवाइड कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद जो आपका 12 mm का, जैसे कि आप ये देख रहे हैं, ठीक है, इस तरह से आपको ड्रिल किया है, इस तरह से ड्रिल करके ये वायर आप इसके अंदर से डाल दिया है, ठीक है। ये वाल है, हमें पता नहीं कहाँ जा रहा है, बट उस कंडीशन में ये वाला फेस जाने के बाद इसको ड्रिल करने में ये वायर इसमें निकाल देते हैं। ये वायर हो गया इसका, और इसका वायर हो जाएगा ये वायर। इसमें 12 mm का सरिया प्रोवाइड करके इसमें आप GP2 भरते हैं। वो आपको दिखाऊंगा कैसे, किस तरह से फिलिंग कर रहे हैं कैसे, ठीक है। ऊपर तक हम देखते चले जाते हैं, इस तरह से भर देंगे और इसमें सभी में आपको ये इस तरह वाल रहेगी। ये सामने वाल देख रहे हैं, कॉलम है, सामने कॉलम है, ये वाल है। तो वाल है, कॉलम में नीचे आपको देख रहे थे, इसकी जो डायमेंशन है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। जो GP2 की जो थिकनेस है मिनिमम 100 mm तक नहीं रहनी चाहिए। अगर 100 mm से ज़्यादा ले रहे हैं तो उसमें कंक्रीट आपको यूज़ करनी होती है, एग्रीगेट। इसमें आपको एग्रीगेट नहीं मिलाने होते, मैं दिखा दूंगा अभी आपको DFC। जो उसकी थिकनेस है हमारे पास 100 बाई 150, ठीक है। 150 इसकी विड्थ है और 450 इसकी हाइट है, 450 हाइट। इस तरह से आपको ये रेनफोर्समेंट आपको इसमें कनेक्ट करना होता है, इंटरकनेक्ट आपको वॉल एंड स्लैब का। कैसे करते हैं आपको दिखा देता हूँ मैं। ऐसे ये वॉल रहती है, वॉल का जो फेस रहेगा इसमें रेनफोर्समेंट सरिया प्रोवाइड कर देते हैं नीचे। ये होल बना रहेगा, इसमें जो सरिया है इस तरह से ये प्रोवाइड करते चलाते हैं। ये वायर के अंदर से कंक्रीट आपको प्रॉपर्ली इंटरकनेक्ट हो जाता है। और कैसे फिलिंग करते हैं देखते हैं। जो नीचे का आप देख रहे हैं, ये वाला जो गैप है, जो नीचे गैप देख रहे हैं, ये आपको GP2 से फिलिंग करते हैं। GP2 ये आप सब GP2 है, ठीक है। ये सब GP2 है, GP2 सीमेंट है। हमारे पास इस तरह की सेटरिंग होती है। ये आपका क्या है, ये आपका MS की सेटरिंग है। MS की सेटरिंग बाहर से प्लाई लगा दीजिए, सेटरिंग लगा देते हैं, या फिर प्लाई हो तो प्लाई लगा दें। इसमें थोड़ा टेपर होता है। टेपर का ये जो आप वायर देख रहे हैं, इसमें होल करने के बाद इधर से होल होता है, इधर से होल होता है, ये इसमें होल कर देते हैं अंदर से, ठीक है। तो इसमें थोड़ा ऊपर से गैप बना होता है। ऊपर से क्या करते हैं, लूज कंडीशन में जब आपका GP2 इसमें फिलिंग कर देते हैं इस तरह से। GP2 सीमेंट होता है, इससे फिलिंग कर देते हैं इसमें अच्छे से प्रॉपरली से सरिया से। जब सरिया देख रहे हैं 12 mm का या 16 mm का सरिया से इसे अच्छी तरह कम्प्लीट अंदर कर देते हैं, ताकि अंदर से फिलिंग हो जाए। इसी तरह सभी में सेटरिंग लगा देंगे। और जो ये गैप देख रहे हैं ये वाला, ये भी 100 mm का है, 100 बाई 100, ठीक है। इसमें पहले क्या, इसमें GP2 फिलिंग करने के लिए सबसे पहले आपको ये बाहर वाला जॉइंट है, बाहर से पहले जॉइंट भरना होता है, ताकि जो अंदर से सेटरिंग लगाएंगे, सेटरिंग लगाने के बाद जो GP2 फिलिंग करते हैं वो आपका बाहर ना निकले, लीकेज वो सीमेंट जो सैलरी होती है पानी से लिक्विड फॉर्म में बाहर ना निकले। सबसे पहले बाहर से जॉइंट भरते हैं इसको, उसके बाद अंदर सेटरिंग लगा तो फिलिंग करेंगे। और ये हमेशा चेक कर लेना जो वायरनेस है, इसका जो वायर है और जो सरिया आपको प्रोवाइड हो रहा है, दोनों का इंटरकनेक्ट हो रहा है। ये आपकी वॉल है, दोनों वॉल है, प्रीकास्ट वॉल। प्रीकास्ट वॉल लेने के बाद आपको चेक कर लेना चाहिए कि जो वायर है इंटरकनेक्ट होना चाहिए, सरिया दोनों के बीच में से ऐसे प्रोवाइड होना चाहिए। ये सरिया देख रहे हैं हम, ठीक है। ऐसे ही आपका ये ऊपर तक निकल जाएगा। और जो नीचे वाला जो गैप बचता है
जो नीचे वाला गैप रह चुका है वो गैप स्लैब एंड प्रीकास्ट वाल के जो नीचे गैप बचता है पुट रख देते हैं, तो वो भी अच्छे से प्रॉपर्ली जॉइंट फिल कर दें GP2 से। और GP2 कैसे मिलाते हैं, GP2 बैग सीमेंट कैसा होता है वो आपको दिखा देते हैं अभी। GP2 या सभी जो बैग देख रहे हैं GP2 बैग सीमेंट है, उसका जो वेट होता है 25 kg होता है। ये आपकी मैकेनिकल मिक्सिंग मशीन है। मैकेनिकल मिक्सिंग मशीन में आपको सीमेंट कटिंग करने के बाद डायरेक्ट इसमें डाल देंगे। सीमेंट डालने के बाद अच्छे से पानी इसमें एज पर रिक्वायरमेंट ऑफ लिक्विड फॉर्म, एज पर रिक्वायरमेंट ऑफ लिक्विड फॉर्म यू शुड बी मिक्सिंग ऑफ वाटर एंड GP2 देन प्रॉपर्ली मिक्स्ड एज पर रिक्वायरमेंट कंडीशन ऑफ योर लोकेशन। प्रॉपर्ली से सेटरिंग चेक कर ले ताकि इसमें कोई ये लूज कंडीशन में ना हो। जैसे कि वायर से इसको अच्छे से प्रॉपर्ली टाइटली कर देते हैं। ये आपका ये MS जो बाइंडिंग वायर होता है, बाइंडिंग वायर जो सरिया बांधते हैं वही ये वही वायर है। इस तरह से आपको होल होगा, प्रॉपर्ली से बाइंड कर देंगे, ठीक है। ये आपके अच्छे से फिलिंग कर देते हैं यहाँ पे। इसको खोलने के बाद जो गैप बचता है वो आप अच्छे से आसानी से हाथ से भर देते हैं। ऊपर गैप देख रहे हैं जैसे गैप बचता है तो भर देते हैं। तो थैंक्स फॉर वाचिंग दिस वीडियो। मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा कुछ GP2 के बारे में, व्हाट इज़ GP2 क्या होता है उसके बारे में। थैंक्स फॉर वाचिंग दिस वीडियो। बने रहे हमारे साथ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।